भारी सुरक्षा इंतजाम के बीच हाटा में मदनी मस्जिद को गिराने की कार्रवाई शुरू हुई। आरोप है कि मस्जिद बगैर नक्शा पास कराए बनाई गई है। शिकायत के बाद इसकी जांच 18 दिसंबर को शुरू हुई थी। 23 दिसंबर को जांच पूरी होने के बाद मस्जिद इंतजामिया कमेटी से नक्शा और इससे जुड़ी पत्रावलियों को पेश करने को कहा गया था। 3 बार समय मिलने के बाद भी मस्जिद कमेटी ने दस्तावेज पेश नहीं किए। अपने सामने देखे थे कि वहाँ थाने की जमीन थी, नगर पालिका की जमीन थी और उस पर मस्जिद बन रही है। शिकायत हम बहुत दिनों से करते आ रहे थे। मस्जिद पक्षकारों ने हाईकोर्ट से 8 फरवरी तक स्टे लिया था। स्टे खत्म होते ही प्रशासन का बुलडोजर एक्शन शुरू हो गया। मस्जिद कमेटी का कहना है कि अवैध निर्माण नहीं किया गया है। उनके पहले के पूर्वाधिकारी ने इसकी पैमाइश कराई थी। उन्होंने लिखा है साफ साफ उसमें कि मस्जिद 1 इंच भी किसी अन्य व्यक्ति की जमीन पर नहीं है। हमारी मस्जिद और मस्जिद के चारों तरफ का जो तामीर है, जो बनावट है, वो 28 जमीन में है। 1999 में जब मस्जिद का निर्माण शुरू हुआ था, उस समय सिर्फ 2 मंजिल भवन का नक्शा पास था। आरोप है कि नियम को ताक पर रखकर 4 मंजिल निर्माण किया गया। For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.